एक बार की बात है, एक पेड़ पर एक चिड़िया अपने छोटे छोटे बच्चों के साथ रहती थी। वह रोज उनके लिए खाना खोज कर लाती और प्यार से खिलाती। बच्चे धीरे धीरे पंख फड़फड़ाना सीखने लगे। एक दिन चिड़िया ने उन्हें उड़ना सिखाया। पहले तो बच्चे डर गए, लेकिन मां ने हिम्मत दी। धीरे धीरे वे आसमान में उड़ने लगे। मां को बहुत गर्व हुआ कि उसके नन्हे अब अपने पैरों पर खड़े हो गए। अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।